अगर आप सी पैप या बाई पैप मशीन यूज कर रहे हैं तो एक बहुत कॉमन सवाल होता है, मशीन को बेड से ऊपर रखें या नीचे। सच ये है कि मशीन की हाइट आपकी थेरेपी पर डायरेक्टली असर डालती है, एयर फ्लो, कंफर्ट और आपकी पूरी नाइट की स्लीप क्वालिटी पर। एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग सी पैप या बाई पैप मशीन को हमेशा हेड लेवल पर या बेड से थोड़ा ऊपर रखना बेस्ट होता है। जब मशीन हेड लेवल पर होती है तो प्रेशराइज्ड एयर स्मूथली पाइप के थ्रू मास्क तक पहुंचती है, जिससे एयर फ्लो स्टेबल रहता है और रात भर डिस्कंफर्ट नहीं होता। बहुत नीचे रखी मशीन में एयर फ्लो डिस्टर्ब हो सकता है और मॉइस्चर या प्रेशर इश्यूज भी आ सकते हैं। इसलिए याद रखिए, मशीन हेड लेवल पर रखें या बेड से थोड़ी ऊपर रखें और पाइप को बिना फोल्ड और ब्लॉकेज के रखें। सही हाइट का मतलब है बेटर एयर फ्लो, बेटर कंफर्ट और सक्सेसफुल स्लीप थेरेपी।